नाका चेकिंग अभियान बंगाल और झारखंड बॉर्डर दुबुडी चेक पोस्ट पर, और इस अभियान के तहत लगभग 3000 बोतलें फेंसिडिल कफ सिरप की पाई गई। ये अभियान आसनसोल दुर्गापुर पुलिस कमिश्नरेट के खुफिया विभाग और कुल्टी थाने की चौरंगी चौकी की पुलिस की तरफ से की गई। ये फेंसिडिल कफ सिरप कहां से आ रही थी, कहां जा रही थी, उस मौके पर कौन कौन लोग मौजूद थे, ये सब कुछ जानेंगे विस्तार के साथ आसनसोल दस्तक पे। तो देखते रहिए आसनसोल दस्तक। बंडल है, एक बंडल में 25 पैक है, 25, तो मतलब ये पूरा पेटी में अभी काउंट करके देख रहे हैं तो यार आप जो सुना है आपका मालूम क्या है, 3000 এই মালটা এই সাইডে না মানে गाड़ी में क्या हुआ? अभी क्या चल रहा है? अभी चेक कर रहे हैं गाड़ी मेरी कि इसमें कोरेक्स है। अब कौन चीज़ निकला गाड़ी में? कोरेक्स। कहाँ से लोड हुआ था? ये मेरे को नहीं मालूम कहाँ से लोड किया गया। ये मैं गाड़ी गोल्डी मसाला कानपुर से लोड किया था मैंने। उसके बाद मैं चला गया था घर अपने। उसके बाद ट्रांसपोर्ट में गाड़ी खड़ी थी ये, ठीक है। मैंने जब आया तो मैंने गाड़ी की हाइट देखी, तो मैंने मालिक को फ़ोन करके पूछा था कि भैया गाड़ी में हाइट क्या, कुछ माल पड़ा है क्या? तो बोलने लगे नहीं कुछ नहीं, आप चलो तो गाड़ी लेके वहाँ से निकलो आप। मैं कहा ठीक है निकल रहा हूँ मैं। फिर मैंने पूछा इनसे रास्ते में, मैं कहा क्या लोड क्या है, और कुछ लोड कराया है क्या? बोले हाँ यार थोड़े से कार्टून है और कोरेक्स है। हम कहा उस पर तो बैन लगा हुआ है और आपने लोड करा दिया। बोलते यार एक ही चक्कर लगा लो आप, और बार बार लगाना नहीं है आपको, एक चक्कर लगा लो बस। मेरे से यहाँ गाड़ी पकड़ी गई, मेरे से पूछा गया क्या लोड है गाड़ी में। मैं कहा गोल्डी मसाला। उसके बाद बोले नहीं और भी कुछ लोड है क्या? हमने कहा हाँ लोड है, ये है कोरेक्स है इसमें। बोले कहाँ पे है? मेरे से बोलने लगे कहाँ पे है ये लोड, आगे है कि पीछे? मैं कहा ये मेरे को नहीं मालूम, मगर गाड़ी की हाइट जहाँ से दिख रही है वहीं होगा, क्योंकि गाड़ी कलकत्ता जा रहा था। अनिल कुमार पाल। नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।